मैं फ्राई करने जा रही हूँ चावल, जिसके लिए मैंने कट कर लिया आलू, प्याज, हरा मिर्चा, लहसुन, मटर को छील के रख लिया है। अब मैं इसे फ्राई करूँगी। यहाँ पे मैं चावल को फ्राई कर रही हूँ और फिर बनाऊँगी चाय। यहाँ पे मैं चावल में मिर्ची का अचार मिक्स कर रही हूँ, इससे टेस्ट थोड़ा बढ़ जाता है। यहाँ पे मेरी मतलब चावल फ्राई करने के लिए जो सब्ज़ी है वो बन रही है, तो मैं इसमें ऐड करूँगी चावल। सब्जी यहाँ पे मेरा बनाया सब्जी हो चुका है, और मैं मैं इसमें अपने माँ चावल के ऐड कर दी। चावल हो चुका है फ्राई, इसमें मैंने धनिया पत्ता ऐड किया है, यहाँ पे मैंने निकाल लिया है। मैं सबको दूंगी। यहाँ पे हमारी मम्मी कुछ बात कर रहे हैं। यहाँ पे मेरी बेटी चिप्स खा रही है, चिप्स का पैकेट लेके घूम रही है। मैं जा रही हूँ चाय बना के लाने। यहाँ मम्मी पापा को खिला रही हैं। मैं जा रही हूँ चाय बनाने। यहाँ पे मैं चाय बना रही हूँ, थोड़ा स्टाइल मार रही हूँ। यहाँ मेरा चाय रेडी हो चुका है। अब मैं चलती हूँ मम्मी को देने।